सोचो अगर मैं तुम्हें कहूँ एक आदमी पर एक नहीं दो नहीं 7 बार बिजली को चुका और तभी वो बच गया और हम एक ही में निपट जाएंगे। मिलर और सोलेंस जो एक पार्क रेंजर थी, इनके ऊपर 7 अलग अलग बार बिजली गिर चुकी है। सबसे हैरानी वाली बात यह है वो हर बार जिंदा बच गए। हाँ, उन्हें जलने और चोट लगने जैसी इंजरी हुई, लेकिन फिर भी वो वापस अपनी ड्यूटी पर लग जाते। इस हैरानतेज वाले रिकॉर्ड की वजह से उनका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी है। अब बताओ, ये दुनिया के सबसे लकी या अनलकी इंसान है?